किसी जंगल में एक कालू कौवा रहा करता था। कालू कौवा वैसे तो एक कवि था, लेकिन कालू कौवे का काम कुछ अच्छा नहीं चल रहा था। उसकी शेर और शायरी कोई भी पक्षी जंगल में सुनकर खुश नहीं होता था। इसलिए कालू कौवा अपनी जिंदगी गरीबी में गुजार रहा था, क्योंकि उसके पास कोई इनकम ही नहीं थी। अब कालू कौवा तंग आ जाता है और तंग आकर वो एक डाकू बन जाता है। हाँ, बहुत जीली शराफत की जिंदगी, 1 रुपया भी कमाई नहीं होती। अब मैं डाकू बन गया हूँ। जंगल में रहने वाले सभी पशु और पक्षियों के घर में चोरी किया करूँगा। कितना मजा आएगा। कालू कौवा सबसे पहले चोरी करने के लिए चिड़िया के घर में पहुंच जाता है। और कालू कौवा जो एक कवि था, तो वो अपनी आदत से मजबूर था। वो अपनी शेर और शायरी की आदत कैसे छोड़ सकता था, इसीलिए वो चिड़िया के घर जाता है और चिड़िया के ऊपर पिस्तौल तानकर चिड़िया को बोलता है, तकदीर में जो है वो ही मिलेगा। तकदीर में है जो वो ही मिलेगा। हैंड्स अप, तुम दोनों में से अपनी जगह से कोई नहीं हिलेगा। कालू कौवा फिर चिड़िया को बोलता है, अपने ख्वाब कुछ मेरी आंखों से निकाल लो। अपने ख्वाब मेरी आंखों से निकाल लो। जो कुछ भी तुम्हारे घर में है, जल्दी सी मेरे इस बैग में डाल दो। कालू कौवे की पिस्तौल देखकर चिड़िया और चिड़िया का पति दोनों डर जाते हैं और चिड़िया अपने सारे पैसे कालू कौवे को दे देती है। अब कालू कौवे जाते जाते फिर चिड़िया से बोलता है, भुला दे मुझे क्या जाता है तेरा। भुला दे मुझे क्या जाता है तेरा। मैं गोली मार दूंगा जो किसी ने पीछा किया मेरा। इस तरह कालू कौवा चिड़िया के घर से चोरी कर कर उड़ जाता है।